आज मैं आ चुका हूँ। ये है कुत्ते का पेडिग्री, फ्लिपकार्ट से आया है। कुत्ता आपको नहीं दिखा है, पैरोट है। और ये कहाँ तक कुत्ता ये रहा, ये आया लैब्राडोर, अच्छा वाला। ये लैब्राडोर है। लैब्राडोर देख रहे हैं कैसे लग रहा है। लैब्राडोर ये परेशान करता है बहुत। होता है ये पेडिग्री, इसको अनबॉक्स करते हैं। 1 मिनट रुको, थोड़ा सा। चाकू भी नहीं है मेरे हाथ में। पूरा फट चुका है भाई। निकाल के दिखाता हूँ, पूरा ही अनबॉक्स होगा ये। आना करो, इसका नाम है टिपू। ये रहा पैकेजिंग, फाड़ चुका हूँ। अरे यार, अरे यार, अरे अरे यार, ये करते वीडियो करे। ये कुत्ता इसमें तो खाना खाता है। यही थाली अभी आई है फ्लिपकार्ट से। नहीं, इधर कुछ नहीं आया। इसके अंदर खाली बाउल है, बाउल। ये बाउल है, बाउल। हाँ, 2 बाउल, दो बाउल। इसमें पानी, इसमें खाना। ये है थाली, देखो। ये चलो देख लिया, कुत्ता पुत्ता सब देख लिया। अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।